अस्सलामुअलैकुम। बहुत ही अहम अपडेट के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज की वीडियो में मैं आपको पोंग डैम भाखड़ा डैम का मौजूदा ताज़ा तरीन लेवल बताऊंगा, क्योंकि भाखड़ा डैम का लेवल पोंग डैम के बानिस्बत तेज़ी से इसमें इजाफा हो रहा है। इसके अलावा इसका मौजूदा लेवल क्या चल रहा है और इस वक्त हेड गंडा सिंह वाला, हेड सुलमान की, हेड सैफन पर ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है, यानी इसमें कितना पानी आ रहा है और कितना आगे छोड़ा जा रहा है, ये आपको इस वीडियो में बताऊंगा। लेकिन गुजारिश यही है, मेरे इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को दोस्तों के साथ भी लाजमी शेयर कर दें। इसका डेटा बताने से पहले आपको एक और चीज़ बताता चलूँ। इस वक्त हिमाचल प्रदेश और भारतीय पंजाब में बारिशों का एक ज़बरदस्त स्पेल जारी है, क्योंकि अगर मैं गुज़िश्ता डेटा बताऊँ तो उस वक्त ये बताया जा रहा था कि हिमाचल प्रदेश के कई इलाकों में 1000 मिलीलीटर तक भी बारिश होने के चांसेस हैं। तो ये आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारे यहाँ तो 2 से 3 मिलीलीटर भी हो जाए तो वो काफ़ी है। अगर 500 से 600 मिलीलीटर तक भी हो सकती है तो वहाँ पर नदी नालों में तुगयानी आ सकती है। और आपको एक और बात भी याद दिलाता चलूँ कि 2025 में मुसलसल ये सैलाबी रेला जब यहाँ से गुजरा था तो हमने आपको लम्हा बलम्हा जो अपडेट दी थी, उस वक्त भी आपको ये बताया था कि ये जो पोंग डैम में उस वक्त पानी यहाँ से छोड़ा जा रहा था इसके डाउन स्ट्रीम में, तो इसके डाउन स्ट्रीम के साथ साथ बारिशों के जो पानी था, यानी नदी नालों में जो तुगयानी थी, वो बारिशों का पानी हमारे इसी दरिया सतलुज में जो नदी नालों का पानी था ये शामिल करके आया था, जिसकी वजह से ये बहुत बड़ा सैलाबी रेला बना था। और अब इस वक्त क्या सूरत हाल है, यानी मैं आपको डेटा बता देता हूँ। लेकिन एक और बात भी बताता चलूँ, जो पोंग डैम है उसके लेवल में थोड़ा बहुत रोजाना की बुनियाद पर इजाफा हो रहा है, लेकिन अगर मैं भाखड़ा डैम बताऊं 2 फीट का इजाफा हुआ है। चलो मैं आपको डेटा बता देता हूँ। जो पोंग डैम है इसका टोटल लेवल 1390 फीट है। गुज़िश्ता जो लेवल इसका चल रहा था वो 1322.80 फीट था, और अब इसका मौजूदा लेवल जो है ये 1322.88 फीट है, यानी इसमें 0.8 पॉइंट का इजाफा हुआ है। और इसका जो इखराज था वो गुज़िश्ता दिन 17,619 क्यूसेक चल रहा था, जो अब 18,041 क्यूसेक चल रहा है, यानी इसमें तकरीबन 1000 क्यूसेक का इजाफा हुआ है। और अगर मैं भाखड़ा डैम की बात करूं तो इसका टोटल लेवल 1680 फीट है, और इसके लेवल में मैंने आपको शुरू में भी बताया है कि पोंग डैम की बनस्बत इसमें तेज़ी से इजाफा हो रहा है। उसकी वजह वही बारिशें, सूरत हाल। तो अब इसका जो पिछला अगर मैं लेवल बताऊं तो वो चल रहा था जनाबे वाला 1580.90 फीट, जो अब 1582.78 फीट है, यानी इसमें 2 फीट और 12 पॉइंट का इजाफा हुआ है। और ये सूरत हाल अब आपके सामने है कि कौन सा जो डैम है वो तेज़ी से भर रहा है, और ये किसकी वजह से भर रहा है ये भी आपको मैंने बताया, क्योंकि बारिशें और वहाँ पर जो ख़ास तौर पर अब महकमा मौसमियात ने जो अलर्ट भी थोड़ा बहुत जारी किए हैं, क्योंकि अगर 500 से 600 मिलीलीटर तक हो सकती है तो वहाँ पर फिर ये नुकसान भी ज़्यादा हो सकता है। अब मैं आपको गंडा सिंह से सैफन तक भी लेवल बता देता हूँ। जो गंडा सिंह का मौजूदा लेवल है वो इस पर यानी 77 क्यूसेक है, बिल्कुल नॉर्मल सूरत हाल है। और जो सलमान की है इस पर 16,331 क्यूसेक आमद है और 3,075 क्यूसेक इखराज है। इस्लाम 3,980 क्यूसेक आमद और 2,980 क्यूसेक इखराज। और जो मेल सी सैफन है ये बिल्कुल नॉर्मल सूरत हाल पर चल रही है। ये थी दरिया सतलुज के हवाले से हमारी अहम अपडेट। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी, और इस वीडियो को लाजमी दोस्तों के साथ शेयर करें, और ये जो चैनल है इसको सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ये दरिया सतलुज के हवाले से, ज़राई इजनास के हवाले से, मौसम के हवाले से, यानी दरिया, मौसम और मार्केट्स के रेट्स, ये इन तमाम सूरत हाल ये जो हैं ये आपको इसी चैनल पर मिलेंगी। तो इसको सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को तमाम किसान भाइयों के साथ लाजमी शेयर करना। मिलेंगे अगली वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।